हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है इस सेशन में। इस सेशन में हम लोग एक प्रकार का नया वाक्य बनाना सीखेंगे। इवन इफ, इसका हिंदी होता है भले ही, हालांकि। इवन इफ, इवन दो, ऑल दो, इसका हिंदी चाहे, यद्यपि, हालांकि होता है। लेकिन हम यहाँ इवन इफ को सेंटेंस में रखकर देखेंगे। हालांकि आप इवन इफ के जगह पर इवन दो, ऑल दो भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इवन इफ को हम इस सारे सेंटेंस में देखेंगे। वाक्य है, हालांकि वह दूर हो, वह हमेशा मेरे ख्यालों में होती है। इवन इफ शी इज फार अवे, शी इज ऑलवेज इन माई थॉट्स। भले ही वह नाराज हो, मैं तो माफी मांग लूंगा। इवन इफ ही इज एंग्री, आई विल अपोलोजाइज। हालांकि आप समझे नहीं, प्रयास करते रहें। इवन इफ यू डोंट अंडरस्टैंड, कीप ट्राइंग। हालांकि आप डरे हुए हो, हार ना मानो। इवन इफ यू आर स्केयर्ड, डोंट गिव अप। हालांकि भले ही वह देर से आए, हम उसका इंतजार करेंगे। अर्थात यहाँ पर हालांकि ये भी यूज कर सकते हैं, या इसके बदले भले ही इसको भी यूज कर सकते हैं। इन सब का अंग्रेजी इवन इफ ही होगा। तो वाक्य है, भले ही वो देर से आए, हम उसका इंतजार करेंगे। इवन इफ ही इज लेट, वी विल वेट फॉर हिम। भले ही यह महंगा है, मैं इसे खरीदूंगा। इवन इफ इट इज एक्सपेंसिव, आई विल बाई इट। भले ही पूरी रात लग जाए, मैं यह काम पूरा कर लूंगा। इवन इफ इट टेक्स ऑल नाइट, आई विल फिनिश दिस असाइनमेंट। हालांकि यह पुराना है, फिर भी यह पूरी तरह से काम करता है। इवन इफ इट इज ओल्ड, इट स्टिल वर्क्स परफेक्टली। भले ही उसे दिलचस्पी ना हो, मैं उससे अपने बारे में पूछूंगा। Even if she is not interested, I will ask her about me। अर्थात कहने का मतलब है कि ऐसे वाक्य में भले ही, यद्यपि दिया हुआ हो, तो आप although, even if का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन मैंने पहले ही बता चुका है कि सारे सेंटेंस में मैं इवन इफ को ही लेकर चलूँगा। लेकिन आप इवन इफ के जगह पर ऑल्दो भी लिख सकते हैं, या दूसरे तरीके से आप यदि इसे बनाना चाहें तो आप इवन इफ के जगह पर इवन दो लिख सकते हैं, या ऑल्दो लिख सकते हैं। तो हमारा अगला वाक्य है, हालांकि यह लंबा सफ़र है, मैं उससे मिलने के लिए यात्रा करूंगा। इवन इफ इट इज़ ए लॉन्ग जर्नी, आई विल ट्रेवल टू मीट हर। हालांकि वह गलत है, मैं उनके साथ खड़ा रहूंगा। Even if they are wrong, I will stand by them। हालांकि यह कठिन है, हमें इसे पार करेंगे। Even if it is hard, we will overcome it।